सा सनी, एज यू कैन सी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही और इसको चेक करते हैं क्या मसला है इसके अंदर। मीटर इसका मैंने खोला हुआ है। बेसिकली इसका मीटर के अंदर एक आईसी आता है जो इमोबिलाइजर को कंट्रोल करता है, इसलिए खोला है ताकि वो आईसी भी चेक हो जाए। बाकी जो